Hi friends, I am Dr. Mirza Waqar Beg, your pediatrician। दोस्तों हम लोग आज डिस्कस करेंगे खाने के जो आइटम्स हैं उसके बारे में, जो लेके लोगों के मिसकंसेप्शंस हैं और मिथ्स हैं उसके बारे में दूर करूंगा। क्योंकि हमारी क्लिनिक में रोज पेशेंट्स आते हैं। अब जैसे गर्मी आ रही है तो एक कॉमन सवाल आता है कि साहब गर्मी आ रही है सर, इसको हम अंडा खिला सकते हैं कि नहीं खिला सकते हैं, और जुकाम हो रहा है तो जुकाम में ठंडा पानी पी सकते हैं कि नहीं पी सकते हैं, केला बंद कर दिया सर क्योंकि मैंने इसको एक हफ्ते से खांसी आ रही थी तो मैंने अपने बच्चे को केला नहीं खिलाया। तो दोस्तों इसको लेके हम समझते हैं कि हमारे कंसेप्ट में बहुत से मिथ्स हैं और जिसको क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। एक्चुअली अगर हम लोग देखें तो हम लोगों की जो ओरिजिनल जो मेडिकल पद्धति थी, जिसको हम आयुर्वेदिक कह सकते हैं या यूनानी पद्धति थी या होम्योपैथिक में, आज भी इन सब चीज़ों को लेकर डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा पेशेंट्स को मना करते हैं कि ये खाना गर्म है तासीर, इस खाने की तासीर ठंडी है, आप ये फला फला खाना नहीं खाएंगे जब तक मान लीजिए 6 महीने तक मेरी दवा चल रही है, तब तक आप ये गर्म खाने नहीं खाएंगे या ये ठंडे खाने नहीं खाएंगे। तो दोस्तों इस चीज़ को लेके मैं ये बता दूं कि एलोपैथिक में इस तरह का कोई कंसेप्ट है नहीं ठंडे और गर्म खाने का। हाँ, ये मैं मान सकता हूँ कि कुछ जैसे आप चीज़ें खाएंगे, जैसे ऑयली आप चीज़ें खाइए तो उससे आपको क्योंकि कैलोरी ज़्यादा मिल रही हैं तो यू माइट फील अ बिट वार्मर। या जो आप प्रोटीन की चीज़ें खाते हैं, गोश्त हो गया, मछली हो गई, सी फूड्स हो गए, श्रिम्स हो गए, इनको खाने के बाद आपको थोड़ा सा कैलोरीज क्योंकि ज़्यादा मिल रही हैं तो आपको थोड़ा बहुत गर्मी का एहसास हो सकता है। बट इसकी खाने की तासीर ठंडी है या इसको आप गर्मी में नहीं खा सकते हैं, ये कंसेप्ट गलत है। इसी तरह से जो फ्रूट्स जैसे जिसमें पानी वाले फ्रूट जैसे हो जाते हैं, जैसे तरबूज है, खरबूजा है और आपके ये खीरा और ककड़ी हो गए, अगर आप ये देखें तो दे आर फुल ऑफ वाटर। तो इनको हम लोग गर्मियों में ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसमें पानी बहुत होता है। गर्मियों में हमारे बॉडी में डिहाइड्रेशन ऑलरेडी होता है, लू चल रही होती है, तो इसको खाने से हमारे बॉडी को पानी बहुत मिलता है, तो इससे हमारी बॉडी का हाइड्रेशन मेंटेन रहता है। तो इससे हमें लगता है कि शायद ये ठंडी तासीर वाले फूड हो गए, जबकि ऐसा तासीर का दोस्तों मैं समझता हूँ कि एलोपैथिक साइंस में कोई कंसेप्ट नहीं है। अक्सर पेशेंट मेरे पास आते हैं कि साहब ये आया था, ये एक हफ्ते से इसने ठंडा पानी पी लिया था, तब से इसको खांसी आ रही है, या फ्रिज से बर्फ निकाल के खा लेता है, इस वजह से इसको खांसी हो गई। तो मैं उससे पूछता हूँ कि भाई बर्फ तो ये पहले भी निकाल के खाता होगा ना, तो ऐसा तो है नहीं कि इसने पिछले हफ्ते खाई तभी इसको खांसी हुई, पहले खाता था तो नहीं हुई, बट परसों नरसों मान लीजिए खाई उसने और उसके बाद हो गई। तो हम लोगों को ये समझना जरूरी है दोस्तों कि जो भी हमारी बॉडी में मान लीजिए खांसी और जुकाम हो रहा है, ये किसी इन्फेक्शन के कारण होता है। मोस्ट कॉमनली ये वायरल इन्फेक्शन के कारण होता है, या खांसी अगर हो रही है तो ये एलर्जी के कारण होती है। अब इसमें अगर आप ठंडा खाएं या गर्म खाएं, इससे कोई खांसी पे आपके फर्क नहीं पड़ने वाला है। ये एक मिथ है और इसको दूर होना बहुत जरूरी है। अगर जुकाम हो रहा है तो अब आपका बच्चा जैसे 6-7 महीने के बच्चे होते हैं, उसमें वो केला बहुत शौक से खा रहे होते हैं, और अगर खांसी उसकी 10-15 दिन चल जाती है तो माँ कहती है मेरे पास कुछ खिलाने कोई नहीं है, बच्चा केला बहुत शौक से खाता था बट मैं अब इसको केला नहीं दे रही हूँ। तो दोस्तों मेरी ये रिक्वेस्ट है आपसे कि आप लोग अपने बच्चे को ड्यूरिंग खांसी जुकाम ये ठंडा पानी, ठीक है आप अवॉइड करना चाहे, मुझे कोई इतराज नहीं है, मगर ये कि आप उसको खाने के आइटम्स मना कर दीजिए कि तुम ये चीज़ नहीं खा सकते, ये चीज़ नहीं खा सकते, केला नहीं खा सकते, तो और इसकी तासीर ठंडी होती है। तो दोस्तों मैं समझता हूँ कि इससे मैं एग्री नहीं करता हूँ। अभी भी बहुत हो सकता है आपके बहुत से डॉक्टर्स भी इस बात पे आपको मना करते हो कि भाई जुकाम हो रहा है तो आप ठंडा पानी नहीं पीजिए, बट मैं जहाँ तक अपनी प्रैक्टिस में बताऊँ कि मैं तो अपने जो खांसी जुकाम के बच्चे आते हैं, मैं तो उनसे कहता हूँ कि बच्चा आइसक्रीम भी खा सकता है, बच्चा कोल्ड ड्रिंक भी पी सकता है, हालांकि कोल्ड ड्रिंक कोई अच्छी चीज़ नहीं है, बट मैं मना नहीं करता हूँ। मेरा ये मानना है कि आज का जब ज़माना साइंस का है और हमारे बच्चे को जब प्रॉपर हम नॉलेज दे रहे हैं तो उसको हम किसी मिथ्स में या किसी अपने जो पुरानी हमारे अंदर जो भ्रांतियाँ चल रही हैं उसके अंदर उसको हम मिसकंसेप्शंस ना दें। जैसे बचपने से कहा जाता था कि साहब केला आपने खाया है तो आप केले के बाद आप पानी नहीं पी सकते, आपने मूंगफली खाई है तो आप इसके बाद पानी मत पीजिए, किससे आपको नुकसान होगा। और मैं आपको बचपने से बताऊं दोस्तों कि मैं केला खाने के बाद पानी पीता था जस्ट टू मेक श्योर कि मुझे मतलब ये दिखाने के लिए कि मुझे कुछ नहीं होगा, और भगवान की कृपा से ऊपर वाले की दया से ऐसा होता नहीं था। एक मिसकंसेप्शन है कि जब हम मछली खाएंगे तो हमें मिल्क प्रोडक्ट्स यानी कि दूध या दही का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अब आप सोचिए दोस्तों, जो लोग सी फूड्स खाते हैं, जो लोग खासतौर पर मैं समझता हूँ कि जो बंगाली फैमिलीज हैं या जो लोग सी शोर पे रहते हैं और जिनका पूरा जीवन फिश या सी फूड्स पे निर्भर रहता है, तो उनका बच्चा तो मछली भी खा रहा होता है और दूध भी पी रहा होता है, तो कभी उनको ऐसा जैसे सोचते हैं कि उससे सफेद दाग हो जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि अब समय आ गया है कि हम लोग को अपने जो फूड फैट्स हैं
या जो खाने को लेके हम लोग के जो मिसकंसेप्शन है दोस्तों, इसको दूर करने की जरूरत है। तो प्लीज मैं समझता हूं कि आप लोग इस बात को मानिए कि ये जो हमारे खांसी और जुकाम और जो भी जो इन्फेक्शंस हैं, ये इन्फेक्शन के कारण हो रहे हैं और इसमें ये ठंडे खाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर आपको जैसे सर्दी लग रही है मान लीजिए और आप हॉट कॉफी पीते हैं तो आपको थोड़ी सी गर्मी महसूस होती है क्योंकि आपकी बॉडी में उससे वेजोडाइलेशन होता है। बट अगर आप देखें कि आज से 10 साल पहले सोचिए या आज से 15 साल पहले सोचिए कि जाड़े में कभी आपने आइसक्रीम खाते हुए लोगों को नहीं सुना होगा, क्योंकि लोगों को एक कंसेप्ट था कि जाड़े में आइसक्रीम हम कैसे खा सकते हैं। बट अगर आप आज देखिए, आज लखनऊ शहर में आप कहीं भी चले जाइए, इवन जो हमारा जो 10-90 का चौराहा है, लोगों की भीड़ लगी होती है, आइसक्रीम के ठेले, रात में फॉग हो रहा होता है और लोग खड़े आइसक्रीम खा रहे होते हैं और किसी की कोई तबीयत खराब नहीं होती है। तो ये मिसकंसेप्शन था जो धीरे धीरे दूर हो रहा है। बट इसको खाने को लेके अभी भी मैं समझता हूँ कि गर्मी में अंडा नहीं खाना चाहिए, अंडा बहुत गर्म हो जाएगा, या गर्मी में मीट और मछली कम खाना चाहिए, इससे हमारा बॉडी बहुत गर्म हो जाएगा। ये मिसकंसेप्शन है और इसमें मैं समझता हूँ कि गर्मी में आपने बहुत पहले ऐड भी आए थे अंडे को लेके कि लोगों के जो मिस थे कि संडे हो या मंडे रोज खाएं अंडे। तो ये समझता हूँ कि गर्मी में हो या सर्दी हो, आप अंडे अपने बच्चे को जैसे नॉर्मली देते रहते हैं उस तरह से देते रहिए। तो गरम और खाने का कंसेप्ट एलोपैथिक में नहीं एग्जिस्ट करता है, तो अपने बच्चे को गरम या खाने की वजह से आप उसके खाने मत रोकें। ठीक है दोस्तों, मैं समझता हूँ कि ये आज का मेरा वीडियो था, इसी मिथ्स को हटाने के लिए था। आइसक्रीम खाता है बच्चा, जुकाम में ठंडा पानी पीता है, उसको पीने दीजिए, मैं समझता हूँ कि कुछ नहीं होगा। थोड़ा सा उसका बचाव कीजिए, बीमारियों से बचाव करने के लिए, उसकी इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए उसको अच्छा खाना, प्रोटीन, हेल्दी डाइट खिलाइए, संतुलित भोजन खिलाइए, वेजिटेबल, फ्रूट्स और सीरियल्स का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कीजिए। आजकल के जो बच्चे मैं देख रहा हूँ कि फ्रूट्स और वेजिटेबल से बहुत दूर होते जा रहे हैं। तो दोस्तों अपने बच्चों में इन खाने की आदत डालिए ताकि फ्रूट्स में एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत होते हैं, वेजिटेबल्स में आयरन के सोर्सेज बहुत हैं और उसमें भी एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत होते हैं। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि आप लोगों को खाना अच्छा खिलाइए, पर ठंडे और गर्म के कंसेप्ट में बच्चों के खाने रोकिए नहीं। अब आजकल जैसे गर्मी का मौसम आ गया है तो मैं समझता हूँ कि पानी का इस्तेमाल लोगों को बढ़ाना चाहिए। और ये जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि तरबूज है, खरबूजा है, खीरा है, ककड़ी है, इस तरह के वेजिटेबल्स और फ्रूट्स बच्चों को ज्यादा खिलाइए ताकि उनकी बॉडी में पानी की कमी ना हो और उसको डिहाइड्रेशन से वो बचे रहे। ठीक है दोस्तों, आप लोगों का प्यार मुझे बराबर मिल रहा है। अपने सजेशन सब मेरे रिव्यू के कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और मेरे इस चैनल को प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लोगों में अवेयरनेस बढ़ाइए ताकि लोगों का जो मिसकंसेप्शन है उसको दूर हो और लोग एक पॉजिटिव हेल्थ की तरफ बढ़ें। थैंक यू दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय, सी यू, टेक केयर।